आज हम बना रहे हैं राइप जैक फ्रूट की वड़ा रेसिपी, या फिर आप इसे कटहल के मीठे वाले वड़ा भी बोल सकते हैं। ये वड़ा रेसिपी खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी होती है और इसे हम बहुत ही इजीली बहुत ही कम समय में बना सकते हैं। तो फिर चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रश्मि। देश स्वादिष्ट खाना में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने कटहल की सीड्स निकाल के यहाँ पे ले ली है, आप देख सकते हैं। चलिए इसे ब्लेंड कर लेते हैं। ये देखिए कटहल की प्यूरी यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। इस प्यूरी को हम एक बड़ा सा बर्तन में डालेंगे, देन इसमें ऐड करेंगे चावल का आटा। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक, बहुत ही हल्की सी, एंड चीनी। लेकिन चीनी आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि राइप जैक फ्रूट जो होती है वो ऑलरेडी मीठी ही होती है, तो उस हिसाब से आप यहाँ पे चीनी ऐड करें। मैंने यहाँ पे चीनी को पाउडर बना के ली है, आप चाहें तो वैसे भी ऐड कर सकते हैं। अब हम फिर से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसे कवर लगा के 15 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। 15 मिनट तो यहाँ पे हो चुका है। चीनी डालने के बाद अगर बैटर थोड़ा सा पतला हो जाए तो आप फिर से थोड़ा सा चावल का आटा ऐड करके ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा चावल का आटा और ऐड किया है। ये देखिए हमारी परफेक्ट वड़ा वाली मिक्सचर यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। तो इसी तरह की कंसिस्टेंसी होने तक हम चावल का आटा यूज करेंगे। कितनी चावल का आटा मैंने यहाँ पे यूज की है डिटेल्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप चाहें तो चेक कर सकते हैं। ऑयल को भी मैंने गर्म होने के लिए छोड़ दिया था। तो चलिए वड़ा बनाना शुरू करते हैं। मीडियम फ्लेम में सारी वड़ा को इस तरीके से चलाते हुए कुक करने से ये देखिए वड़ा की कलर यहाँ पे कितना बढ़िया आ गया है। ये परफेक्ट है। अब हम इसे ऑयल में से निकाल लेते हैं। ये देखिए एक बैच तो हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो सेम इसी तरीके से हम बाकी सारे वड़ा भी फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, कटहल के मीठे वाली वड़ा यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। आप इसी प्रोसेस में एक बार राइप जैक फ्रूट वड़ा जरूर ट्राई करें। ये वड़ा खाने में बहुत ही ज्यादा टेस्टी होती है और आपने देखा इसे बनाना कितना इजी है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।